वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भारतीय कंपनी की बनाई 4 कफ सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है। WHO का कहना है कि ये प्रोडक्ट मानकों पर खरे नहीं उतरे हैं। साथ ही कहा कि गाम्बिया में 66 बच्चों की मौत गुर्दों की हालत बेहद खराब हो जाने की वजह से हुई है, लेकिन ये भी हो सकता है कि इन सिरप के इस्तेमाल के चलते ही बच्चों की मौत हुई हो। जब सिरप की जांच की गई तो पता चला कि डायथिलेन ग्लाइकोल और इथिलेन ग्लाइकोल की मात्रा ज्यादा है, जिसके कारण ये सिरप इंसानों के लिए घातक